दिल के कोने से एक आवाज़ आती है, हमें हर पल की याद आती है। दिल के कोने से एक आवाज़ आती है, हमें हर पल की याद आती है। दिल पूछता है बार बार हमसे कि जितना हम याद करते हैं उन्हें, क्या उन्हें भी हमारी याद आती है। ढलती शाम का खुला एहसास है, मेरे दिल में तेरे जगह कुछ खास है। ढलती शाम का खुला एहसास है, मेरे दिल में तेरी जगह कुछ खास है। तू नहीं है यहाँ मालूम है मुझे, पर दिल ये कहता है तू यही मेरे पास है। ऐसा ही लव शायरी सुनने के लिए वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।